हे गाइस, कैसे हो आप लोग। आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मेरे एक नए ब्लॉग में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम जा रहे हैं अपने सरवादा बाज़ार में, जहाँ पे माही कंप्यूटर क्लासेस है। उसमें हम टाइपिंग करते हैं और मेरा एडीसी कंप्लीट हो गया था। अब हम उसमें टाइपिंग करते हैं, तो चाहते हैं टाइपिंग टेस्ट करके देखते हैं और आप लोग को भी दिखाते हैं कि मेरा टाइपिंग टेस्ट कैसा है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में बने रहिएगा। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों, आपको जाकर वहाँ दिखाते हैं। तो गाइस, हम अपने लाइव के पास आ चुके हैं और देखिए ये मेरा दोस्त आ गया है संतन और ये अशोक है। हम इसी का वेट कर रहे थे। और ये देखिए दोस्तों, मेरा कुछ लैब इस तरह से दिखता है, माही कंप्यूटर क्लासेस तो देख सकते हैं। और चलिए शुरू करते हैं। गाइस देखिए, यहाँ पे हम अपने कंप्यूटर लैब क्लास में आए हुए हैं लैब करने। और यहाँ पे देख सकते हैं, हम आपको यहाँ पे अभी हम टाइपिंग करने आए हुए हैं। तो आपको चलिए ओपन करके दिखाते हैं। और पहले यहाँ पे स्विच को दोनों को ऑन कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे रिफ्रेश करने के बाद यहाँ पे देखिए सोनमा टाइपिंग एक्सपर्ट है। यहाँ पे देख सकते हैं सोनमा टाइपिंग एक्सपर्ट। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए इंग्लिश वाले पे क्लिक करने के बाद और गाइज फिर इस तरह का पेज खुल कर आएगा। और यहाँ पे देखिए होम और प्रैक्टिस आया हुआ है, जो ASDF है। तो यहाँ पे आप ASDF देख सकते हैं, कीबोर्ड में है। तो आपको अगर ये वाला करना है तो यहाँ पे से आप ड्यूरेशन को लगा सकते हैं, आप कितने मिनट तक कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे 1 मिनट का लगा लेते हैं। यहाँ पे स्टार्ट टेस्ट है, यहाँ पे स्टार्ट टेस्ट करो। उसके बाद यहाँ पे देखिए आ गया है। उसके बाद यहाँ से आप ASDF है, तो यहाँ पे देखिए कीबोर्ड पे रख सकते हैं आप ASDF। उसके बाद इधर वाले फिर दूसरा हाथ को रख सकते हैं। उसके बाद आप टाइपिंग कर सकते हैं। दोस्तों, आपको टाइप करके दिखाते हैं हम। तो दोस्तों देखिए, अभी स्टार्ट कर रहे हैं हम। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जैसा अगर आपका टाइपिंग का स्पीड होगा वैसा आप कर सकते हैं। दोस्तों देखिए, मेरा पूरा 1 मिनट का टाइपिंग करने के बाद यहाँ पे देखिए एक्सीलेंट। और यहाँ पे टोटल एरर्स 8 गो मेरा गलत हो चुका था। और यहाँ पे देखिए नेट स्पीड 82 वर्ड पर मिनट आया है और एक्यूरेसी 91%। तो यहाँ पे गुड है, पहुँचे। तो चलिए दोस्तों, ये वीडियो में इतना ही और बाय बाय।